हाँ आज बताओ मैं स्कूल क्यों नहीं गया। गाइस चीकू पाजी का आज स्कूल कैंसिल करना पड़ा है हमें। ड्रेस वगैरह पहन लिया है, लंच बॉक्स बैग सब कुछ पैक हो गया, बट चीकू पाजी का आज कुछ ज़्यादा ही खांसी हो रहा है। बहुत ज़्यादा खांसी कर रहा है सुबह से उठ के, तो इसलिए हमने डिसाइड किया है कि चीकू पाजी आज स्कूल नहीं जाएंगे। बट बेटा घर पे रहना है, ठीक है। आपके मैम को भी मैंने मैसेज कर दिया है, ठीक है। रेडी सेडी हो गया था, ये देखो गाइस 9:30 बज चुके हैं और चीकू पाजी रेडी सेडी था, बट कुछ ज़्यादा ही खांसी हो गया। डोलू का भी तबीयत खराब हो गया। डोलू कैसा तबीयत है बेटा? लाल लाल हो रखा है। आप मेरे न्यू बैट लाने वाले थे, वो कहाँ है? बैट लाने वाले थे? हाँ। कब बोले थे आपने? मैंने कल बोला था। बोले थे आप? क्या बैट? कंबल हटाओ। मैम ना बैट पे खुद नाम लिखने जा रहा। अच्छा भाई साहब, क्या बात है। ओ भाई साहब, गाइस चीकू पाजी ने अपने बैट पे नाम लिखा है, ये देखो खुद से। क्या बात है। और पीछे बाबू का नाम। बाबू का नाम, बाबू का नाम ए लिख दो बस, बड़ा सा। गुड बॉय। मॉर्निंग चीकू पाजी। गुड मॉर्निंग गाइस, कैसा हो सब? पारी बताओ। हम ठीक है, आप कैसे हो? ठीक हो पारी? हाँ। आज बताओ मैं स्कूल क्यों नहीं गया। गाइस चीकू पाजी का आज स्कूल कैंसिल करना पड़ा है हमें। ड्रेस वगैरह पहन लिया है, लंच बॉक्स बैग सब कुछ पैक हो गया, बट चीकू पाजी का आज कुछ ज़्यादा ही खांसी हो रहा है। बहुत ज़्यादा खांसी कर रहा है सुबह से उठ के, तो इसलिए हमने डिसाइड किया है कि चीकू पाजी आज स्कूल नहीं जाएंगे। बट बेटा घर पे रहना है, ठीक है। आपके मैम को भी मैंने मैसेज कर दिया है, ठीक है। रेडी सेडी हो गया था, ये देखो गाइस 9:30 बज चुके हैं और चीकू पाजी रेडी सेडी था, बट कुछ ज़्यादा ही खांसी हो गया। कैसे हो गया बेटा खांसी? ठंड के कारण। ठंड के कारण? तो टोपा ओपा तो आप डालते नहीं हो। कैसे चीकू पाजी टोपा नहीं डाली, ये देखो कितना खांसी हो रहा है। चलो आराम करो, दवा भी खिला दिए हैं, और ड्रेस चेंज कर लो बेटा, है ना। घर वाला पहन लो, जैकेट वगैरह जुराब वगैरह अच्छे से। खांसी हो गया ना। और पापा जी। हाँ। और जीन्स। हाँ जींस जरूर पहनना, जींस पहन लेना। गाइस मन कह रहा था स्कूल जाने का, पर कैसे जाऊँ? कल से जाऊंगा। खाली ज्यादा हो रहा है ना, इसलिए। कोई बात नहीं बेटा, जो भी होमवर्क वगैरह आएगा घर पे तो खेलूंगा बस। और चीकू पाजी आज पता है सिद्धांत चाचू का बर्थडे है। कहाँ? आप गए थे ना एक बार जब छोटे थे। सिद्धार्थ चाचू का है? यहीं रहते हैं अपने पास, रिठोज में रहते हैं ना। हैप्पी बर्थडे सिद्धांत चाचू। पापा जी कहाँ है? आप जाओगे बेटा? खांसी हो रही है ना, तो बर्थडे में कैसे जाएंगे, है ना। नहीं जा पाएंगे गाइस। आप जाओगे बस। और चीकू पाजी कितने छोटे थे जब गए थे, आप पता है? आपका मैं फोटो दिखाऊंगा, बहुत छोटे थे उस टाइम आप। जब गए थे आप। और सिद्धांत चाचू अब तो मे बी 11 ईयर्स के हो गए शायद। हाँ बेटा। 12 मंथ बेटा। अभी तो ढोलू हमारा 7th मंथ का होने वाला है। उसके बाद 8 मंथ 9 10 11 12, है ना। चलो फिर ड्रेस वगैरह चेंज करो, चलो। गाइस चीकू पाजी ने ड्रेस वगैरह चेंज कर लिया है, वो टोपा भी डाल लिया आज तो। क्या अब तो टोपा डालोगे, है ना। कैसा खांसी है? अच्छा। ठीक नहीं हुआ अभी ना, आराम हो जाएगा। अभी दवा खाए हो ना, थोड़ा टाइम लगेगा। क्या खा रहे पाजी आप? ओ भाई लंच चल रहा है। स्कूल वाला लंच पैक हो गया था गाइस, वही लंच कर रहा है। चलो फिर मैं जॉब पे निकलूं। हाँ। ठीक है, टेक केयर। ओके ओके बाय। बाय। ढोलू का भी तबीयत खराब हो गया। ढोलू को क्या हुआ चीकू पाजी? सर्दी हो गया उसको भी, आप ही के जैसा, है ना ढोलू। ढोलू का भी दवाई आ जाएगा आज, ठीक है। जाओ ड्यूटी, बाय। पा पा चलो बेटा बाय बाय पा। पा। A few moments later. हेलो चीकू पाजी, हेलो। मैं आ गया जॉब से। सो गाइस अभी शाम के 7 बज चुके हैं। और चीकू पाजी तबीयत कैसा है आपका बेटा? अच्छा। ठीक है, फीलिंग बेटर? हाँ बाजी। सच में? हाँ बाजी। गाइस ढोलन का भी तबीयत खराब हो गया है ना पाजी। हाँ पापा जी। छोटा भाई का कैसा तबीयत है?
अच्छा बहुत। ठीक है। हाँ, हाँ बोलो, पापा क्या जी, कह रहे हो? हाँ, आप मेरे न्यू बैट लाने वाले थे, वो कहाँ है? बैट लाने वाले थे? हाँ, कब बोले थे आपने? मैंने कल सुना था। बोले थे आपने? हाँ, अच्छा, चलो मैं बताता हूँ कहाँ है। आ जाओ आ जाओ। गाइस चलो क्या करवाएंगे? उधर नहीं है, इधर है, इधर है, क्या है? बेडरूम में है। क्या बैठ? कंबल हटाओ। कैसा लगा मस्त है। पाजी? थैंक यू पापा जी। वेलकम। कैसा लगा पाजी बैट आपको? अच्छा चौका। ओह, हाँ, हाँ, क्या बात है। ये देखो ओ भाई ये तो नाइस बैट है। चौका। बस हाँ। टीवी में मत मारना। मस्त है ना? रिबॉक का लाया हूँ आपके लिए बैट। हाँ? रिबॉक का। देखो का। अच्छा लगा आपको? हाँ अच्छा लगा। गुड। अब बॉक्सिंग करके देखते हैं गाइस, चलो वहाँ पे चिकू ये फिनिश कर लो दूध पहले। आ रहा हूँ। गाइस ये देखो कितना मस्त बैट है। देखो गाइस कितना मस्त बैट है। वाओ, नाइस बैट। गुड। एक शॉट मार के देखो। पहले बॉर्नविटा फिनिश करो। ओ भाई, हाँ, चलो गुड। खुश? चिकवादी, चलो आपके दवाई पीने का टाइम हो गया है। गाइस पहले दवाई पे तो रो रहा था। ये मीठा है पाजी। देखो कैसा मुंह करता है। हाँ ठीक है, पानी पीना पहले। ये चेक करके देखो। हाँ ये देखो, पहले बोतल रेडी रखता है। पहले ये पियो बेटा, मीठा वाला। ये देखो कलर कितना अच्छा, ऑरेंज ऑरेंज है ना। आप तो पी के देखो। मैं पी के देखूं? हाँ, तो पी के देखो। आप थोड़ा सा चाट के देखो, चाट के देखो। अरे चाट के तो देख, कैसा है? एकदम अच्छा नहीं है। एकदम अच्छा नहीं है? सच में? हाँ। अच्छा फिर इसके अब पानी पी लेना, ठीक है? खुश? रोते नहीं है बेटा। लो चलो पियो। लो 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 लो, पियो पूरा। बंद करो। गुड, पानी पी लो। गुड बॉय। कुछ हुआ? कुछ हुआ? कैसे चीकू पाजी ऐसी रो। पियो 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 पियो, पूरा पियो। धीरे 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 धीरे, स्लोली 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 स्लोली, पूरा पी जाओ, फिनिश करो। हाँ बस, अब मत पीना पानी। बस, खुश? हैप्पी? कुछ हुआ? देखा? गुड आज अभी बॉय। क्रिकेट खेले थोड़ा। हाँ अभी रेस्ट करो, अभी दवा खाया ना, रेस्ट करो। फिर उसके बाद डोलू का भी तबीयत खराब हो गया। डोलू कैसा तबीयत है बेटा? लाल लाल हो रखा है। डोलू ठीक है तबीयत? ओके ओके, थोड़ा थोड़ा बुखार है। हाँ पाजी ठीक है, मैं दवा लेकर आ गया हूँ, दवा पी लेना आप। ओके, ठीक हो जाओगे। देखो भैया भी पिए दवा, रोते नहीं है डोलू। सो गाइस चीकू पाजी स्टडी करने बैठ गए। क्या हो रहा है चीकू पाजी? स्टडी कर्सिव राइटिंग। कर्सिव राइटिंग स्कूल का? हाँ गाइस, चिकू पाजी का होमवर्क आ गया है और होमवर्क वगैरह जो जो मिला है चिकू पाजी कर रहे हैं। खांसी हो रहा है? हाँ बेटा। पापा जी अब दवा कैसा लगा? अच्छा पापा जी हाँ, उसके बाद अभी इसके बाद खाना खाऊंगा। डिनर करेंगे? ठीक है चलो कर लो। कौन सा वर्ड लिख रहे हैं बेटा? ये कौन सा वर्ड है? सी फॉर कैट। सी फॉर कैट? तो कैट तो होता है, बट यहाँ पे क्या है? सी फॉर केक। गुड बॉय, चलो कर लो। Good. अभी भी खांसी है पाजी? हाँ गाइस मैं स्टडी से डिनर कर रहा हूँ। स्टडी से डिनर हो रहा है? ओ भाई साहब, हाँ। क्या डिनर हो रहा है पाजी? चावल आलू दाल बस। ओके गुड बॉय। हाँ तो बड़े पापा के साथ कर रहे हो डिनर? क्या बात है, गुड बॉय। चलो कर लो। ये क्या बात हो रही है सारे में? डिनर हो चुका है गाइस, मैं भी स्टडी कर रहा हूँ बाकी का। हिंदी का चल रहा है? हाँ ये सब Good मेरे को boy. कल आया है, जो मेरे को तो हाँ बहुत इजी है, मुझे आधे पाती पढ़ के दिखाता अच्छा हूँ। हाँ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। गुड बॉय। अजी चलो कर लो। पेंसिल। पढ़ते पढ़ते कहाँ पेंसिल खो देते हो आप? आप उसके ऊपर बैठ चुके हो।
बेटा इधर है, टेबल के नीचे होगा, आपके स्टडी टेबल के क्या नीचे। चाहिए बेटा? पापा जी हाँ बेटा, हमने स्टडी खत्म? हाँ पापा जी हमने बहुत देर से बैट नहीं टच किया पाजी। 5 हाँ। मिनट को 5 मिनट खेलते हैं चलो। अच्छा ठीक है गाइस, चीकू पाजी ने बैट को अपना चेक नहीं किया तो बोल रहा है कि अभी खेलना है। और टाइम क्या हो रहा है देखना, 10:30 बजने जा रहा है। चलो, फटाफट खेल लो। चौका मारूंगा चौका। ओके फटाफट खेल लो, 2 मिनट 2 बॉल, हाँ। उसके बाद फिर सोना है। ओके 3 बॉल वो 4 बॉल। ठीक है ठीक है। ओ भाई गाइस, चीकू पाजी का बैट तो बहुत मस्त लग रहा है मुझे तो ये। ओ भाई बच गए। ओ मिश। रुको ओ भाई हाँ। ऐसा करना जरूरी है। ओ भाई व्हाट अ शॉट, ये तो 4 रन गया आपका। अब 4 रन 4 रन चौका। बस चीकू पाजी ये लास्ट बॉल है। ओके अरे पाजी वो कराई थी। ठीक है ये जा रहा है पाजी ये लास्ट ठीक है, ये लास्ट बॉल। धोनी। ओ भाई सच में चौका मार दिया गाइस। कहाँ गया बॉल? ये ना ओ भाई भाई लास्ट बॉल। लास्ट बॉल कर रहे हो नोटी बॉय। बस ये लास्ट। चीकू पाजी का गाइस पता नहीं कितना लास्ट बॉल आएगा। खुश? नहीं लास्ट बॉल। ये लास्ट करा दो बस। अरे भाई साहब, अच्छा ठीक है। खुश? चलो। गाइस ये तो बहुत मस्त है बैट है। अच्छा कितने रन मारे आपने? 21 रन। 21 रन। ओ भाई साहब, हिलना नहीं। अब सो जाओ, खेल लिए ना गेम आपने। झूठ मार के खेल। ओ भाई हाँ। गाइस मैं फाइनली बैट से खेल के सो रहा हूँ। बाय बाय, गुड नाइट। चैनल को सब्सक्राइब लाइक कर सकते। बाय बाय, गुड नाइट। कमेंट करके बताना किसके पास बैट है। ओके गुड नाइट। ओ बैट भी ले जा रहे हो? बैट के साथ सो गए क्या आज? ओ भाई साहब, मैं ऊपर खेल रहा हूँ। चौका। नहीं बेटा चलो चलो सो जाओ। बाजी ये लो पकड़ो। नहीं नहीं टूट जाएगा, ऐसे नहीं ऐसे अरे नहीं। बाजी आप पकड़ो पहले। अच्छा ठीक है। चार्ज को पकड़ो। गुड नाइट गुड नाइट। पा।